लखन संग राम आए हैं। लिसनिंग सिस्टर, आई एम लिसनिंग, सुन रही हूँ सिस्टर, सुन रही हूँ। ओके, सुना, मेरे मोबाइल में इंग्लिश में लिखा आता है सिस्टर। सुना है आज मिथिला में लखन संग राम आए हैं, बड़े को राम कहते हैं, लखन है नाम। सुन रही हो? छोटे का बड़े को राम कहते हैं, लखन है नाम। छोटे का संग में सिया कुमार